ये देखो दोस्तों, ये तो एक मिक्सर ट्रक है। चलो बच्चों, हमें इस मिक्सर ट्रक को उठाते हैं। चलो चलो। ये देखो दोस्तों, फाइनली मिक्सर ट्रक उठ गया है। लेकिन ये पहिया किसका है, आप लोग देख ही सकते हो बच्चों। चलो बच्चों, हमें इसको गाड़ी में लोडिंग करते हैं। चलो दोस्तों, हमें आगे चलते हैं। ये देखो बच्चों, ट्रैक्टर और डंपर दोनों यहाँ पर क्या कर रहा है। लगता है बच्चों किसी ने इन दोनों को यहाँ पर रखा है। तो चलो बच्चों, हमें इन दोनों को उठाते हैं इस क्रेन से। चलो इन दोनों को हमें उठाते हैं बच्चों। ये देखो बच्चों, फाइनली एक ट्रैक्टर उठ गया है और हमें इस डंपर को भी उठाना होगा। तो चलो बच्चों, उसको भी उठाते हैं। ये देखो दोस्तों, ट्रैक्टर तो गिर गया है। चलो हमें उसको उठाते हैं। ये लेकिन दोस्तों, ये पहिया किसका है। चलो हमें आगे देखते हैं, ये पहिया किसका है बच्चों। ये देखो दोस्तों, ये एक डंपर है। चलो बच्चों, हमें इस डंपर को उठाते हैं। ये देखो बच्चों, उसका भी एक टायर नहीं है। लगता है बच्चों इसी डंपर का टायर है। तो चलो हमें इस टायर को लेकर चलते हैं बच्चों। ये देखो बच्चों, ये टायर तो कलर बिल्कुल मैच कर रहा है। चलो हमें उसका ऊपर लगा देते हैं बच्चों। ये देखो बच्चों, ये डंपर कितना प्यारा लग रहा है। वाओ। ओह नो, यहाँ पर देखो दोस्तों, ये एक स्पाइडरमैन है और उधर में एक हाथी है। लेकिन ये दोनों तो पूरा मिट्टी के अंदर फंसा हुआ है। तो चलो बच्चों, हमें इन दोनों को निकालते हैं। चलो बच्चों, सबसे पहले हमें स्पाइडरमैन को उठाते हैं। चलो चलो। ये देखो दोस्तों, फाइनली स्पाइडरमैन को उठा दिया है हमने और हमें इस हाथी को भी उठाते हैं। चलो दोस्तों। ये देखो दोस्तों, ये हाथी तो बहुत भारी है। कोई बात नहीं बच्चों, हमें उसको भी उठा देते हैं। इधर ही रख देते हैं उसको। ये देखो दोस्तों, स्पाइडरमैन और हाथी दोनों को हमें उठा दिया है और हमें इन दोनों गाड़ी को यहाँ से लेकर चलते हैं। चलो दोस्तों। ओह नो, यहाँ पर देखो दोस्तों, ये गाड़ी तो एक्सीडेंट हो गया है। चलो बच्चों, हमें इस जेसीबी से निकालते हैं उसको। चलो चलो। ये देखो बच्चों, फाइनली हमें इस गाड़ी को निकाल दिया है। वाओ। ये देखो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना दोस्तों।